बच्चों को दवाई देना ठीक नहीं है। नाक बह रहा था, नाक जाम हो रहा था, सो नहीं पा रहा था। गुड, वेरी गुड, गट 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 गट। तो जायफल को लेके आपको ऐसे घिसना है। हेलो गाइस, गुड मॉर्निंग, वेलकम टू आवर न्यू ब्लॉग। दोनों बेबीज का तबीयत खराब है आज। एक बेबी को जल्दी है और एक बेबी को फीवर है। मौसम चेंज होने की वजह से सीजन चल रहा है, फ्लू सीजन। तुम थोड़े ठीक लग रहे हो आज ना। हेलो गाइस, बहुत जोर से सर्दी हो गई। तो अद्वित का ब्रेकफास्ट रेडी है। ये लो तुम्हारा डोसा। ये देखो नहीं कार्ड मिला। हाँ, ये क्या है? डोसा, पनीर डोसा, तुम्हारा फेवरेट। तो ये दोनों भाई रात में सोए नहीं है ठीक से, उसको रात भर लेके घूमना पड़ा और ये बेचारा फीवर की वजह से सो नहीं पाया। तो हम लोग तुरंत दवाई देते नहीं है, तो वेट करते हैं थोड़ा। नॉर्मली पट्टी वट्टी डाल के ठीक करने की कोशिश करते हैं, वो नहीं काम करता तब जाके दवाई देनी पड़ती है। अभी फिर फीवर आएगा तो पट्टी डाल देंगे, ठीक है? ओके ओके। खाओ, अच्छे से खाओगे ना। मैंने ठंडे ठंडे चीज खाया इसीलिए हुआ है। नहीं बेटा, ठंडे चीज से नहीं हुआ है, अभी सबको हो रहा है ना, इसीलिए हुआ है। दिस इज फ्लू सीजन। जब मैं हेल्दी खाऊंगा तभी से होगा। ये बड़ी अच्छी बात कही आप। अगर आप लोग भी जानना चाहते हैं क्या घरेलू नुस्खा हम लोग यूज कर रहे हैं बेबी की सर्दी के लिए, बेसिकली 4 महीने का बच्चा है, 4.5 महीने का, और तो बने रहिए इस वीडियो में अंत तक। हम लोग पूरा जो उसका प्रोसेस है वो शेयर करेंगे, ठीक है? बेबी स्ट्रोलर में ही सो गया आज। खाओ, जल्दी खाओ। बीमार वाला खाना, ब्रेड और चाय, और मेरा नाश्ता है। बचपन में तो चाय रोटी बहुत खाते थे, हर कोई खाता है। अभी कभी कभी मिलता है, स्पेशली बीमार होने पे थोड़ा और अच्छा लगता है खाने में। तो गाइस, अमेज़न वालों ने ऑर्डर कैंसिल कर दिया अचानक से, और सारा जरूरी सामान ऑर्डर किया हुआ था, आटा चावल कुछ भी नहीं है, सब एकदम खत्म है। तो हम और अद्वित हम लोग जा रहे हैं कहाँ पे? स्टार बाजार। और मतलब हम गाड़ी लेके निकले और अद्वित मेरे साथ ना जाए तो हो नहीं सकता। वो चाहे बुखार रहे, फीवर रहे, है ना बेटा? गाइस, हम लोग पहुंच गए स्टार मार्केट। ज्यादा दूर नहीं है, 10 मिनट लगता है आने में। ये देखिए, सर्दी से हाल बेहाल है, लेकिन जाना है घूमने। अब शॉपिंग कर लिए हैं और वापस घर जा रहे हैं। हाँ, इतना जल्दी हो गया कि बोल नहीं पा रहे, और घूमने आना है। मिस्को, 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 मिस्को। स्टार पे स्टार। यहाँ पे लिटरली अभी ठंड हो गई है, मतलब मौसम पूरा ठंडा। अभी अब टेम्परेचर देखो, 24 डिग्री सेंटीग्रेड है 1 बजे। अद्वित, वहाँ पे ठंडी हवा आ रही है, तो वहाँ पे मत जाओ। चलो उतरो, कम डाउन बेबी, कम डाउन, कम डाउन। तो टमाटर है गाइस यहाँ पे 109 रुपये पर केजी। ठीक है, मतलब टमाटर तो कम ही खाते हैं ना हम लोग, वो फालतू का हल्ला करने का क्या जरूरत है इतना। जहाँ 2 डालते थे वहाँ 1 डाल। अब बोलोगे आप कि हम टमाटर की चटनी ही खाएंगे जब दाम बढ़ेगा, तो उसका तो कोई इलाज नहीं है। अब खाना कम करोगे तो ऑटोमेटिकली दाम नीचे आ जाएगा। ऐसे ये हाइब्रिड नहीं है, लोकल टमाटर। 4 1 2 3 4। चलो दीदी ना, ये देखो चलो लोग क्या। चलो 3 लाओ, 3 2। सीढ़ी चढ़ गया तू। ये इनको खेलने देते हैं लूडो, हम निकालते हैं अपना खाना। 2:20 हो चुका है ऑलरेडी भाई।
जीत गए? मैं बोला था ना तुम्हें जीतोगे। हम दो पे जाना जीत गया, अब दीदी हार गई। तो गाइस हम लोग नुस्खा तैयार करने वाले हैं अभी। तो आइए आपको दिखाते हैं टोटल प्रोसेस का, पूरा प्रोसेस कैसे होता है और क्या करना है हम लोगों को। तो चलिए शुरू करते हैं। तो हम लोगों को चाहिए ये 4 इंग्रेडिएंट है इसके। एक पान का पत्ता, ये अजवाइन का पत्ता है, और ये हरड़ है, और ये जायफल है। ये हो गया इसके इंग्रेडिएंट्स। अब हम दिखाएंगे आपको कि प्रोसेस क्या है, इसको कैसे मिक्स करना है और क्या क्या करना है इसमें बेबी को देने से पहले। तो पहला स्टेप है गाइस कि एक आपको तवा लेना है, उसको धीमी आंच पे गरम करना है। हाँ। और ये जो पान का पत्ता है, ये अजवाइन का पत्ता है, दोनों को हल्का गरम करना है, हल्का सेकना है बेसिकली। ये सीख चुका है बेसिकली। इसका देखो ये इतना सिका है, बस इतना ही सेकना है इसको। जलना नहीं चाहिए। ये भी हल्का सीख चुका है। जो ऊपर जो मॉइस्चर होता है वो चला जाना चाहिए बस। तो जायफल को लेके आपको ऐसे घिसना है, उसका एक पेस्ट बनाना है। जायफल का पेस्ट बन गया, देखिए इतना ही चाहिए हम लोगों को। और जो हरड़ है उसको इसी पे सेम हम लोग सेम पत्थर पे पीस सकते हैं, और उसका भी पेस्ट हम लोग बना लेंगे मिक्स करके। तो ये हमारा पेस्ट रेडी है। अब इसको हम लोग को इस स्पून में निकाल लेना है। दोनों पत्ता का रस। तभी पान के पत्ते को आधा कर लिया और ये अजवाइन का पत्ता, दोनों को मिक्स करके इनका हमको जूस निकालना है। हाथ से निकालना है जितना निकले। 2-3 निकाल। तो ये जूस निकल गया, इसका रस निकल गया। अब दोनों को मिक्स करेंगे। ये हमारा पूरा रेडी हो चुका है मिक्स। अब इसको हम लोग को दूध के साथ मिक्स करके बेबी को दे देना। तो ये गाइस रेडी है। अब इसको हम लोग बेबी को देने वाले हैं। बेबी रुको रुको रुको, इसको ऐसे तो पिएगा ना, इसको हंसाना पड़ेगा, खेलना पड़ेगा तब। मस्त प्लान है। गुड, वेरी गुड। गट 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 गट। पुच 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 पुच। ओले बच्चा, अरे बच्चा, अरे बच्चा, देखा? ये मेरा अच्छा लगा? अच्छा लगा? अच्छा लगा। अच्छा लगा आपको? वाह। कल इसका बहुत हालत खराब था, इसका पूरा नाक बह रहा था, नाक जाम हो रहा था, सो नहीं पा रहा था। कल 2 बार हम लोग ये दिए हैं और आज अभी 1 बार दिए। तो 2 बार देने के बाद आज बहुत अच्छा इसका कंडीशन है कल के मुकाबले। ये सब चीज़ें इजीली अवेलेबल है आजकल, हर जगह मिल जाएगा आपको। ला सकते हो और यूज़ कर सकते हो। कि बच्चों को दवाई देना ठीक नहीं है, तो हम लोग कोशिश करते हैं कि ऐसे ही ठीक हो जाए, है ना। और ये अद्वित के लिए है सीतोपलादी चूर्ण और हनी पावर पाउडर है ना। ये इसे पावर आता है ना। ये पावर जब दोनों कैसे पुश करूँगा बेड पे। वो बेबी पिया, ऐसे तुम्हें भी चाट लेते। वाह, वेरी गुड बेटा। अच्छा लगा मेरे को। अच्छा लगा। आ गया आपका कॉफी, लीजिए सर। आइए, ये मेरे लिए ब्लैक, आपके लिए व्हाइट। ठीक हो जाओगे, ले ठीक हो जाओगे। तुम पावर वाले इंसान हो ना, पावरफुल है ना। यस, गुड। चलो कॉफी पीते हैं। हाँ, ठंडा करना है? ठंडा कर दूं? कुछ कर दे। A few moments later. Bye guys, see you in our next vlog. Bye bye, take care. बाय बाय। लाइक करो वीडियो को, सब्सक्राइब करो चैनल को। बाय।